दोस्तों, ये जो गाड़ियां जा रही हैं, इन्हीं के साथ एक चोर भी भाग रहा है जो कि मेरे गांव में चोरी करी है। चलो देखते हैं कि मैं उस चोर को पहचान पाता हूं या नहीं। अरे दोस्तों, यही है वो चोर जिसने मेरे गांव में चोरी करी थी। आगे मैं इसके साथ क्या किया उसे देखने से पहले मैं आपको एक जादू सिखाता हूँ। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फिर रिमिक्स पर क्लिक करके यूज दिस साउंड पर 2 सेकंड तक दबाकर रखिए, तो एक ऐसा जादू होगा जिसे अब आप भी कर सकते हैं।